पास में खड्डा बन रहा है, बीम पड़ेगा इस साइड और इस साइड पड़ेगा। तो दिखाते हैं आपको कॉलम। ये कॉलम यहाँ बनेगा, पोर्च का है, यहाँ का है, यहाँ बनेगा कॉलम। बाकी दिखाते हैं। और गोलाई यहाँ पर आएगा ये कॉर्नर पे, फिर गोलाई बनेगा। इसे तैयार हो रहा है, आदमी लगे हैं। ऊपर दिखाओ।